अंकल, ये रास्ता सेक्टर 8 को जाता है क्या? लड़का बोलता है, पापा आप तो अंकल कहते हैं सुशांत, बेटा तू यहाँ क्या कर रहा है? तो लड़का बोलता है, पापा आप इस शहर में वो ही इस हालत में क्या कर रहे हो? तो अंकल कहते हैं, बेटा बहू ने मुझे गलत बस में बैठा दिया और मैं यहाँ पहुँच गया और मुझे घर का एड्रेस भी याद नहीं था, इसलिए 2 वक्त के खाने के लिए प्लास्टिक बेचता हूँ। लड़का बोलता है, उसने आपके साथ ये किया, अब उसे सबक सिखाना पड़ेगा, और अंकल को अपने साथ घर ले जाता है। लड़का घर पहुँचता है तो लड़की कहती है, सुशांत आप तो अगले महीने आने वाले थे। तो लड़का पूछता है, पापा कहाँ हैं? तो लड़की कहती है, पापा तो ऋषिकेश घूमने गए हैं। अब जो लड़के ने किया देख कर जाना, उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। लड़का अंकल को अंदर लेकर आता है और कहता है, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई पापा को घर से निकालने की? इसके लिए मैं तुम्हें अभी डिवोर्स देता हूँ।